मेरे चैनल दिलीप टेक में आपका स्वागत है। आज हम फिर से एक नई वीडियो लेकर आए हैं। वो है एलईडी टीवी का जो डिस्प्ले में पंच स्क्रीन आती है, उसको आप रिप्लेस कैसे कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम टीवी को पावर ऑन कर लेते हैं। तो ये देखिए टीवी पूरा वाइट है। तो अब हम उसको खोल लेते हैं। এখন সময় দুপুর 12:45। तो ये देखिए ढक्कन भी खुल चुका है। तो ये देखिए डिस्प्ले रिबन रिमूव कर रहा है। डिस्प्ले रिबन रिमूव हो चुका है। अब इसमें एक नया डिस्प्ले रिबन लगाएंगे। तो अब हम एक ब्रश लेकर उसमें थोड़ा थिनर डाल के उसको अच्छे से वॉश कर लेते हैं। अच्छी तरह से वॉश करने के बाद उसमें डिस्प्ले रिबन लगाएंगे। तो ये देखिए नया डिस्प्ले रिबन। तो ये देखिए डिस्प्ले रिबन लग चुका है। अब हम टीवी को ऑन करके देख लेते हैं। तो पहले हम पावर कॉर्ड लगा लेते हैं।
पावर कट लगा चुका है। अब इसको ऑन करके देख लेते हैं। तो टीवी को ऑन करके देख लेते हैं ये चलता है या नहीं चलता। ये चल रहा है, पावर लोगो आ चुका है। अब हम इसमें सेट टॉप बॉक्स लगा के चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए चल रहा है, बिल्कुल क्लियर है पिक्चर क्वालिटी। तो इस टीवी का यह प्रॉब्लम है, इसका डिस्प्ले रिबन ख़राब है। तो आप ऐसे करके टीवी को रिपेयर कर सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।